अस्सलामुअलैकुम। आज हमारे मास्टर केज के अंदर पैरट ने अंडे दे दिए हैं। कितने 3, 6 और 8 अंडे दिए हैं माशाल्लाह। इनमें से बच्चे निकलेंगे तो यार कितना मज़ा आएगा। बच्चे इंशाल्लाह हम हैंड टेम करेंगे। और बाकी हमारे 2-3 पेड़ ने और अंडे उतारे हुए हैं माशाल्लाह। उनमें से 21 दिन बाद बच्चे निकलते हैं, आपको शायद पता भी हो। 21 दिन बाद बच्चे निकलते हैं इनमें से। और बच्चे अगर पहले निकले तो बच्चा बीमार होता है या एक्सपायर हो जाता है।